जवैया ले जाता है मोला साथ माँ। फोकट में नहीं रे, फायदा ही। काहे? फायदा ही। का फायदा है वो? एक चुम्मा ले ले राजा जी। आँखी खोल बेटा, मैं तो तपस्या से प्रसन्न हो गया। बेटा, ए बेटा आँखी खोल, बेटा आँखी खोलो, आँखी खोल। कोने का ऐसी तैसी में सूता नहीं था। मैं बेटा, मैं तो तपस्या से प्रसन्न हो गया। मैं तपस्या वस्या नहीं करत रहा, मैं सूतत रहा हूँ। जो मांग रहे हैं वरदान मांग ले बेटा, जो मांगना है मांग। नहीं मोला कुछ नहीं चाहिए, मैं सूता मोला सुते छोड़, पहले मांग बेटा फिर सो भी। मैं तपस्या नहीं करत रहा, तो मैं का वरदान कुछ नहीं चाहिए मोला वरदान फरदान। अरे मांगना तो पड़ी बेटा। का मांगो बे, दे देना दे दे यार अपन मन से। इतना दूर पेट्रोल खर्चा करके हाँ बेटा मांग ले। पेट्रोल खर्चा कर तोड़ से तेजी, मतलब कुछ नहीं चाहिए, मैं सूता दे मोला मांग बोले ना। अब देहूँ चाहते तो दे रहे दादा। मांगो बेटा, का मांगो अब तोला, मोला बड़ा पैसा दे दे। नहीं ये दे रायपुर गे रही से तो वहाँ ले 12 दर्जन मोबाइल लाने रही से, उ लोग बने सल ले महिम रांधे रहे हो ईमान से बने अति को कन खा दे में। हाँ तो भाई गे रोघल खान तत्का बेले कैसे मोला एकदम मिस काल असन लागत है। ओला डिलीट नहीं कर देते काबर रिस आगे वो? पहली बेर तोर बर खाना लेके आए हो, बतावत घलो नहीं हस, कैसे मिठाई है, गप गप खावत हस। पहली बेर ते हम मुड़ी ढाक के आए हंसना तो तलो देखे मगन हो गए वो। अतेक मगन हो गए, एक घाव मला पूछ तो लेते हो,